हेलो दोस्तों, मैं सुमेर कलवार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल ऐप इन्फो पे। दोस्तों, अगर आप एक फ़नी वीडियो मेकर हैं या मीम क्रिएटर हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताने जा रहा हूं जिसे यूज़ करके आप अपने फ़नी वीडियोज़ को या मीम्स को और भी इंटरटेनिंग और भी फ़नी बना सकते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज हम एक ऐसे ही ऐप के बारे में जानेंगे जिसे यूज़ करके आप अपने वीडियोस को, अपने मीम्स को और भी बेहतर बना सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं उस ऐप के बारे में। वो कौन सा ऐप है जिसे यूज़ करके आप अपने वीडियोस को और अपने मीम्स को और भी बेहतर बना सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं उस ऐप के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद उसमें उस ऐप को सर्च करेंगे जिस ऐप का नाम है मीम साउंड बोर्ड 2020। यहाँ पे हम टाइप करेंगे मीम, और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे बहुत सारे साउंड बोर्ड के ऐप आपको मिल जाएंगे, पर आप इन सब ऐप में से ये वाला ऐप डाउनलोड कीजिएगा जो कि सबसे बेहतर है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने ऑलरेडी इस ऐप को डाउनलोड किया हुआ है। आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं इस ऐप को, और इंस्टॉल होने के बाद आप इस ऐप को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, और आप देख सकते हैं बहुत सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पे दिखाई देंगे आपको। बहुत सारे साउंड इफेक्ट है यहाँ पे, आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। जैसे कि हम अब चलते हैं पॉपुलर साउंड इफेक्ट जो कि अभी पॉपुलर हैं, जो कि अभी ट्रेंडिंग में है, जो अभी ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं, उन साउंड इफेक्ट के पास चलते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये पॉपुलर साउंड इफेक्ट हैं जो कि अभी ट्रेंडिंग में है दोस्तों। और अभी अभी के टाइम में बहुत सारे वीडियोस पे ये यूज़ हो रहे हैं ये साउंड इफेक्ट। सो हम इसको प्ले करके आपको दिखाते हैं कि ये कौन कौन से साउंड इफेक्ट हैं जो अभी पॉपुलर हैं। तो चलिए दोस्तों, इसको हम प्ले करते हैं। Oh, no, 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 no. सो दोस्तों, यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट मिलेंगे। मुझे लगता है आप जो साउंड इफ़ेक्ट ढूंढ रहे थे वो साउंड इफ़ेक्ट आपको यहाँ पे मिलेगा, और बहुत ही अच्छा ऐप है दोस्तों। आप इसको डाउनलोड कीजिए। अगर आपको कोई भी साउंड इफ़ेक्ट अगर सेव करना है फ़ोन में तो उस पर प्रेस करके रखिए। प्रेस करके रखने पर आपको कुछ ऐसे ऑप्शन दिखाई देंगे। ऑप्शन में सेव टू डिवाइस है, आप वहाँ क्लिक करके अपने फ़ोन में सेव कर सकते हैं। और यहाँ पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे रीनेम का ऑप्शन दिखाई देगा। आप यहाँ से रीनेम कर सकते हैं उस साउंड इफ़ेक्ट को, आप कोई भी नाम रख सकते हैं यहाँ पे। इसको ओके कीजिए, और ये आपका फ़ोन में सेव हो चुका है दोस्तों। आप चेक कर सकते हैं, आपके फ़ोन में ये आपको मिल जाएंगे। और दोस्तों, बहुत ही अच्छा ऐप है, आप यूज़ कीजिए इस ऐप को। मुझे उम्मीद है आपको ये ऐप पसंद आएंगी। तो मैं खुद इस ऐप को यूज़ करता हूं, और ये ऐप बहुत बढ़िया है। आप यूज़ कीजिए इस ऐप को, और मुझे लगता है कि आप जो ऐप ढूंढ रहे थे साउंड इफ़ेक्ट के लिए वो ऐप आपको मिल चुका है, और ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। और मुझे उम्मीद है आप जो भी इस साउंड इफ़ेक्ट के साथ जो भी वीडियोस बनाएंगे, जो भी मीम्स बनाएंगे, वो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। और अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, यूज़फुल लगा हो, तो प्लीज़ लाइक कीजिए मेरे वीडियो को, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल ऐप इन्फो को, और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि ऐप इन्फो पे आने वाले हर एक नए वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ।
सो थैंक यू सो मच दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और फिर मिलते हैं अब दूसरे वीडियो में।